वेरी गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, योर कॉमर्स ओसी सब्जेक्ट इज नोन एज ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट. ओके, दिस इज योर टेक्स्ट बुक, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कॉमर्स एंड मैनेजमेंट, स्टैंडर्ड 12th. इन दिस टेक्स्ट बुक यू आर हैविंग 12 चैप्टर्स दिस ईयर. ओके, नाउ एज यू कैन सी फ्रॉम द इंडेक्स, दिस ईयर द एम्फेसाइज इज ऑन मैनेजमेंट. Clear? So you must know what is management. Clear? So in commerce subject this year textbook mein management ke upar zyada chapters hain. Okay? So let's start. Karein shuru. Chapter number 1, page number 1, nature and significance of management. This is your very first chapter in the subject commerce. नाउ द मोस्ट इंपॉर्टेंट वर्ड इज मैनेजमेंट. यही है ना मेन चैप्टर, राइट? नेचर एंड सिग्निफिकेंस ऑफ मैनेजमेंट, दैट मीन्स यू शुड हैव द आइडिया अबाउट मैनेजमेंट. नाउ इन योर ओन वर्ड्स, मैनेजमेंट मीन्स टू मैनेज द थिंग्स. लाइक यू मैनेज योर स्टडीज बिकॉज यू आर हैविंग 7 सब्जेक्ट्स. यू आर गोइंग स्कूल, यू आर गोइंग टू ट्यूशंस. Nowadays you have to study online. तो बहुत सारी चीज़ें हैं studies से related. So you follow the timetable. That is management. You manage your study. In the same way, your mummy manages the kitchen, right? Your father manages the finance, right? So this is integrated in our life. Everywhere there is management. When lots of things are there and you systematically plan the things. और अच्छे से स्मूथली जब आप काम करते हो बहुत सारी चीजों को संभालते हुए, दैट इज कॉल्ड मैनेजमेंट. दिस इज पार्ट ऑफ अवर लाइफ. डेली यू आर मैनेजिंग योर वर्क. एवरीवन, अ क्लर्क इज मैनेजिंग हिज वर्क. आई एम मैनेजिंग योर सिलेबस. यू आर मैनेजिंग योर स्टडीज, राइट? योर मामा इज मैनेजिंग योर होम. सो यही मैनेजमेंट है. बट हियर वी आर गोइंग टू स्टडी अबाउट बिजनेस मैनेजमेंट, राइट? So, last year I taught you there are various types of business forms like sole proprietorship, partnership firm, or cooperative society, and the last one, joint stock company, right? So, in sole proprietorship, who manages the business? Owner. In partnership firm, who manages the business? All the partners. But in company firm, कंपनी में बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं क्योंकि साइज बहुत बड़ा है कंपनी का, एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा हैं, पर्सनल दैट मीन्स स्टाफ वो भी बहुत ज़्यादा है, प्रोडक्शन, सेल्स, परचेज, बहुत कुछ कंपनी फॉर्म में मैनेज करना होता है. तब कंपनी फॉर्म को चलाने के लिए कुछ ट्रेंड, एक्सपीरियंस्ड और एक्सपर्ट लोगों की ज़रूरत पड़ी. जैसे सोल प्रोप्राइटरशिप तो सिंपल है, सिंपली ओनर मैनेजेस द बिजनेस. In partnership firm, simply all the partners manages the business. Okay? But in company firm, there is a need of trained, experienced and expert people to take various decisions and for their implementation. So work done by this group of people is known as management. Got it? When the size of business is large, when there are so many departments are to be handled in the business, there is a need of trained, experienced and expert people who manages the things, who takes the decisions, who look after everything. So, aise logo ka group means management. Got it? What is the concept of management? To har activity ko coordinate karna, that is part of management. It's very simple. So, let's see the definition by various experts. Management is the art of getting things done through others. If you are going to do each and everything on your own, you cannot achieve your objective. जैसे एक manager सारा काम खुद करने बैठ जाएगा तो कैसे होगा? Manager को क्या करना है? काम करवाना है. So management is the art of getting things done through others. Management is a function of achieving predetermined objectives of a business unit with the use of minimum time and minimum cost, as well as by making efficient use of available resources. जो आपके पास चीजें हैं उनका maximum use
कम से कम टाइम में. दिस इज कॉल्ड मैनेजमेंट. मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन. आप अपने रिसोर्सेज का मैक्सिमम यूज करो बट इन मिनिमम टाइम एंड मिनिमम कॉस्ट. ये आर्ट होता है मैनेजमेंट. प्लस मैनेजमेंट इज अ प्रोसेस इन विच प्लानिंग एंड कंट्रोलिंग इज देयर. नाउ अबाउट वॉट वी हैव टू प्लान. वी हैव टू प्लान अबाउट मैन, मशीन, मटीरियल, मैथड, मनी, मार्केट. है ना, बहुत सारी चीजें होती हैं बिजनेस में. लेबर है, मशीन्स हैं, मटीरियल है, मैथड है काम करने का, मनी है और मार्केट में कैसे सेल्स टारगेट करना है. सो ऑल वी हैव टू मैनेज, राइट? तो इसमें लीडरशिप चाहिए, प्लानिंग चाहिए, कोऑर्डिनेशन और डायरेक्शन चाहिए, ह्यूमन एफर्ट्स चाहिए. इन सारी चीजों को कंट्रोल करना, प्लानिंग करना इज कॉल्ड मैनेजमेंट. सो आई होप सो नाउ यू आर क्लियर अबाउट द कंसेप्ट दैट व्हाट इज मैनेजमेंट.